आज हमारे पास ये ड्रीम योगा 110 आई है। तो दोस्तों इसमें क्या गड़बड़ी है, थोड़ा अगर आप जानते हो तो गौर से सुनिएगा और आपको आगे चल के काम आएगा। बड़े ध्यान से सुनिएगा। ये मिस्टेक आ रही है, ये साउंड किक मारने पर ये साउंड आ रहा है दोस्तों। तो दूसरा तो मैंने इसका जो प्लग निकाला, तो प्लग का आप समझ गए होंगे, समझदार होंगे, तो इसका कंप्रेसर ही आउट है इसका। ये देखिए, अब हम या तो बाल टकरा रहे होंगे या पिस्टन में टकरा रहे होंगे। तो दोस्तों मैं इसको अभी हम ओपन करते हैं और फिर देखते हैं इसमें क्या होगा। दोस्तों वीडियो थोड़ा इंटरेस्टिंग है, तो दोस्तों ज़रा बने रहिए, पूरे फुल एंड वॉच कीजिए। तो दोस्तों आपका भी अनुभव बढ़ेगा और मेरा भी। मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ। तो ये पिस्टन बाल, बड़ा वाला बाल टकरा रहा है, थोड़ा थोड़ा छोटा वाला बाल टकरा रहा है, और ये था हेड जो कि यहाँ टकरा रहा था, बड़ा वाला बाल पेट्रोल वाला टाइमिंग आउट होने से।